इधर ब्रीड नहीं करते हैं, ब्रीड वहीं पर जाके ही करते हैं। इधर मेट इधर करते हैं, ब्रीड वहाँ जाके साइबेरिया जो जहाँ से बर्ड आता है वहीं जाके ब्रीड करते हैं। कहाँ जाके ब्रीड करती है? जैसे ये कॉमन कूट है, ये मंगोलिया चाइना से आता है, तो यहाँ पे सिर्फ खाना और बचने के लिए आते हैं, क्योंकि वहाँ के जो लेक हैं वो फ्रीज हो जाते हैं। जो इनका खाना पीना है वो सब फ्रीज हो जाएगा, सेट हो जाएगा। पानी भी पीने के लिए नहीं मिलता है जब वो वहाँ से माइग्रेट करके अपने भारत में आते हैं। तो भारत में ये नहीं कि सिर्फ सुल्तानपुर में ही आएंगे, वो भारत में हर जगह जहाँ उनको अच्छा वेटलैंड और खाना मिलेगा, सेफ होगा, वहाँ पे जाएंगे वो।